तो आज हम फोन में देखा था कोई एक बच्चा एक हॉर्स वाला स्लाइम लिया था और उसके अंदर कुछ निकला था, वो मुझे भी पता नहीं। हाँ, वीडियो और देखना है। तो गाइस हम स्लाइम लेने वाले हैं। ये रहा स्लाइम, तो इसको खोलते हैं गाइस। इसके अंदर से कुछ निकलने वाला है, मुझे भी पता है गाइस। या तो गाइस इसके अंदर से ये निकला और ये बहुत अच्छा भी है गाइस। अब देख सकते हो छोटा सा यूनिकॉर्न यहाँ पर, देखिए यह भी सकता है। खेलने में भी मजा आएगा गाइस।